सीओपीडी एक गंभीर बीमारी है जो फेफड़ों की कार्यक्षमता को प्रभावित करती है। यह रोग मुख्य रूप से धूम्रपान करने वालों और वायु प्रदूषण का सामना करने वाले लोगों में देखा जाता है। सीओपीडी के लक्षणों में खांसी, सांस फूलना और सीने में जकड़न शामिल हैं। इसका सही इलाज और प्रबंधन जीवन की गुणवत्ता को बेहतर बना सकता है। स्वस्थ जीवन शैली और नियमित चिकित्सा जांच से सीओपीडी के प्रभाव को कम किया जा सकता है। समुदाय में जागरूकता बढ़ाना और सही जानकारी फैलाना महत्वपूर्ण है।